क्लास टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस न्यू टॉपिक फ्रैक्शन टॉपिक Fraction have a two parts. One is mixed fraction. Second is simplest number. हम जो फ्रैक्शन के सम सॉल्व करेंगे वो आपके टू टाइप गिवन फॉर्म गिवन कन्वर्टेड टू मिक्स्ड फ्रैक्शन. फर्स्ट टॉपिक इज Mixed fraction is 4 and 1 by 3. It's called mixed fraction. 4 and 1 by 3. Convert into simplest. First, our topic is mixed fraction. Yes? Mixed fraction. First number is example 4 and 1 by 3. जो नंबर आपके फ्रंट हो वो नंबर ये नंबर आपका 4 एंड 1 बाय 3 नंबर आपके सिंपलेस्ट 1 एंड 1 बाय 3 1 इज न्यूमरेटर 1 इज न्यूमरेटर नंबर एंड 3 इज डिनोमिनेटर नंबर One numerator number and three denominator number and we can say 4 and 1 by 3. जो number आपका denominator होगा उसको इस number से multiply करें. 4 multiply 3 is equal to 12. 12 number is 1 is numerator multiplication after multiplication add 1 add 1 for 12 plus 1 is equal to 13. Once again इसे एक बार repeat करेंगे. पहले जो number आपका 4 number था 4 1 and 1 by 3 4 and 1 3 1 numerator and 3 denominator. फोर की मल्टीप्लीकेशन आप डिनोमिनेटर से करेंगे. फोर की मल्टीप्लीकेशन डिनोमिनेटर से करेंगे और जो ऊपर में इन द सेंस न्यूमरेटर होगा जो न्यूमरेटर होगा उसको आप ऐड करेंगे. तो नंबर इज 4 multiply 3 12 12 plus 1 13 13 by 3 is the same number 13 by 3. 4 and 1 by 3 is a mixed fraction. And after solution 13 by 3 is a simplest form. Mixed fraction is given 4 and 1 by 3. And after solution 13 by 3 is a simplest form. Right? You can understand. देखिए 4 and 1 by 3 को हमने simplest form में change किया है. Simplest form में convert किया. Mixed fraction given था 4 and 1 by 3. आप पहले first number 4 की और 3 की multiply करेंगे और जो numerator होगा उसे add करेंगे. फिर से सुन लीजिए. देखिए बेटा is a basic topic. Today we discuss
ब्रिज कोर्स ऑफ मैथमेटिक्स. टॉपिक इज फ्रैक्शन. फ्रैक्शन, मिक्स फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे चेंज करते हैं, इसे ये आपकी बहुत बेसिक है, वेरी वेरी इजी और वेरी बेसिक. इट इज अ बिगिनिंग पॉइंट, बिगिनिंग पॉइंट. प्लीज लिसन केयरफुली एंड राइट डाउन योर नोटबुक. मिक्स फ्रैक्शन होगा आपका 4 एंड 1 बाई 3. मैंने कैसे चेंज किया 13 बाई 3, 4 की 3 की मल्टीप्लाई की और 1 को ऐड किया. 4 और 3 12 प्लस 1 13 बाई 3. ओके, अब आप समझिए ये मिक्स फ्रैक्शन की बनता, इट इज अ मिक्स फ्रैक्शन और जो ये चेंज करके आया तो ये हुआ सिंपलेस्ट. एक और एग्जांपल है. नेक्स्ट एग्जांपल 5 3 by 4 5 and 3 by 4, it is a mixed fraction. We change into a simplest form. It is a mixed fraction 5 and 3 by 4. Yes, 5 by 3 by 4 4 5. Firstly, multiplication 4 and 5, 12. ये आप इसको extra कहीं पर आप multiplication करके देख सकते हैं. 5 और 4, 20 और 20 में होता है. Four multiply 5, 20, 20 plus 3, 23, 23 by 4. Yes, mixed fraction convert into simplest form. Now, 5 and 3 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4
Next, now I give other five example. You will solve next day. Yes, today's homework five other sum of mixed fraction. You solve on your notebook. Okay, write down now. Write down. मिक्स फ्रैक्शन गेम में आपको फाइव एग्जांपल्स अदर एग्जांपल्स दूंगा और आपको होमवर्क करना है. टुमारो में ये होमवर्क चेक करो मिक्स फ्रैक्शन के वन सेवन थ्री बाई फाइव सेकेंड टेन 1 by 7, 3, 1 9 by 3, 4,
3 by 8 or 7 by 2 7 by 9. Yes. Question number 1 7 and 3 by 5 2 10 and 1 by 7 3 1 and 9 by 3 3 sum is 4 3 and 5 by 8. Last and final 2 and 7 by 9. There are mixed fraction convert into simplest form. It's your homework. I will check tomorrow. Mixed fraction ki 5 sums aapko other sums diye gaye hain kal apni notebook par solve karenge. Okay, now right now talk is mixed fraction convert into simplest form. Simplest form. वो आपको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर माय डियर स्टूडेंट्स स्पीड से राइट डाउन करिए Yes. Next topic: simplest form converted to mixed fraction. Second topic: simplest form given convert. Into mixed fraction. Fraction is given simplest form, and you saw convert into mixed fraction. Okay. It is the second topic, simplest form convert into mixed fraction. Yes. Sum number one, example one. Simplest form. मैं आपको simplest form को mixed fraction में change करके दिखाता हूँ. First is 10 by 3. It is a simplest form. Simplest form convert into mixed fraction. Example 1, 10 by 3. 10 is numerator and 3 is denominator. Yes? 3, 3, 3 is 9, 1 by 3. 3 ki table 10 par. 3 ki table 10 par, 3, 3 is 9. यदि आपको ये topic और detail में जाना है, तो समझिए. 10 को 3 से डिवाइड कर दीजिए, 10 को 3 से डिवाइड कर दीजिए और 3 की टेबल 10 पर चलिए, 3 3 जा 9, रिमाइंडर 1, जो जिससे हमने डिवाइड किया है, यस,
ये रहा जो रिमाइंडर है वो ऊपर जाएगा और जो ऊपर क्वेश्चन है वो नीचे आ जाएगा। ठीक है बेटा, ये मैंने डिवाइड करके आपको ये सब फुल डिटेल में आपको दिया है। फर्स्ट सिंपलेस्ट फॉर्म इज 10/3, इज दैट क्लियर? सम नंबर वन, 10/3 इज अ सिंपलेस्ट फॉर्म। 10 न्यूमरेटर एंड 3 डिनोमिनेटर, 3 से 10 को डिवाइड करना है, 3 से 10 को डिवाइड करना है, 3 3 9, 10 - 9 रिमाइंडर इज 1। ओके, 3 1 जो रिमाइंडर होगा वो न्यूमरेटर होगा, न्यूमरेटर, और जो क्वोशेंट होगा वो डिनोमिनेटर होगा। देखिए बेटा, पहले ये प्री नॉलेज है आपकी, रिमाइंडर, क्वोशेंट, डिवाइड एंड डिवाइजर, यू नो वेरी वेल, आई थिंक यू नो वेरी वेल। जिससे हम डिवाइड करते हैं इट इज अ डिवाइजर, जिसको डिवाइड कर रहे हैं इट इज अ डिवाइडेंड, और जो लेफ्ट होता है माइनस करके जो जिसपे हम टेबल नहीं चला सकते, और लास्ट की टर्म है 1, 10 - 9 इज इक्वल टू 1, 1 इज रिमाइंडर, और 3 इज क्वोशेंट। देखिए ये चारों, ये 4 टाइप्स की हैं, 4 टाइप्स डिवाइजर, 4 टाइप्स इज, फर्स्ट इज डिवाइजर, 3 इज डिवाइजर, 10 इज डिवाइडेड, 1 इज रिमाइंडर, और 3 इज क्वोशेंट। ओके, ये 4 टाइप्स के हैं। जब किसी नंबर को किसी दूसरे नंबर से या न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं तो हम इन 4 टाइप्स के नंबर से पास होते हैं। नंबर 1 डिवाइजर, नंबर 2 डिवाइडेंड, नंबर 3 क्वोशेंट, नंबर 4 रिमाइंडर। बेटिए ये इट इज योर प्रीवियस क्लासेस, ये आप अच्छे से जानते हैं, मैंने आपको रिमाइंडर करा दिया है कि टॉपिक पहले आपका डिवाइजर है, डिवाइडेंड है, क्वोशेंट है, रिमाइंडर है। अब मेरे पास में क्वेश्चन था 10/3, इट इज अ मिक्स फ्रैक्शन, मिक्स फ्रैक्शन को मैंने डिवाइड किया, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड किया, 3 3 9 और 1 लेफ्ट हुआ रिमाइंडर बचा, तो 1 3 and 1/3। ओके, सेकंड simplest form converted in 24/7, 24 numerator and 7 is denominator, 7 2 14, 7 3 12. See, 7 is 24 is divided, 3 is quotient, and 3
सेवन रिमाइंडिंग आपके फोन में आएगी, जो रिमाइंडर होगा वो आपका रिमाइंडर वाली ऊपर चली जाएगी और जो क्वेश्चन होगा जो आपका आंसर आता है वो हमेशा नीचे आएगा और जिससे हम डिवाइड करते हैं डिवाइजर होता है वो आपका साइड में आएगा। सुनिए सेवन सुनिए बराबर जो आंसर होगा आपका थ्री सेवन जेड ट्वेंटी वन प्लस थ्री फोर बाई सेवन। इट मीन्स एक बात ये भी आप डिस्कस करनी है, हमेशा रिमेम्बर रखनी है जो ऑन जो डिनोमिनेटर होगा डिनोमिनेटर नेवर चेंज, जो 10 by 3 it is the same thing and